दिन गुजरते जाते हैं, वक्त बीतता जाता है, साल बदलते रहते हैं। एक चीज है जो कभी नहीं बदलती, वो है दम। और इसी दम से होगी नए साल की नई शुरुआत। सोनालिका ला रहा है कुछ बड़ा और बहुत ही खास। एक बार फिर जीतने आपका विश्वास। आप सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं।